गुड आफ्टरनून दोस्तों। तो कैसे हैं आप लोग? आई होप आप सभी अच्छे होंगे। तो क्या आप लोग के भी लैपटॉप में आवाज़ नहीं आ रही है? माइक कनेक्ट करने पे माइक की आवाज़ नहीं जा रही है लैपटॉप में? क्या ईयरफोन कनेक्ट करने पे ईयरफोन में भी आवाज़ नहीं आ रही है? तो ऐसे प्रॉब्लम एक नॉर्मल प्रॉब्लम है। इससे मैं खुद ही बहुत दिनों से जूझ रहा था और बहुत ही परेशान हो गया था। इसको सिंपली मैंने बहुत सारे यूट्यूब पे वीडियो देखा कि मेरा ठीक हो जाए कैसे भी। मैंने बहुत सारी सेटिंग कर ली, नहीं हुआ सेटिंग। फिर मुझे पता चला कि मैं किसी और तरीके से भी कर सकता हूँ, तो वो मैंने कहीं वीडियो यूट्यूब पे नहीं देखा जो मैं आप लोग को बताना चाहता हूँ। अगर आप लोग का भी बहुत सारा ट्राई कर चुके हैं और फिर भी अगर वो प्रॉब्लम फिक्स नहीं हुई है, तो आज आप लोग को प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगा। चलिए देखते हैं कैसे फिक्स होगा। सबसे पहले हम क्या करेंगे कि अपना सबसे पहले हम सर्च करेंगे डिवाइस मैनेजर। और डिवाइस मैनेजर में जैसे जाएंगे, नीचे आएंगे साउंड वीडियो एंड गेम्स में, और यहाँ देखेंगे क्या हमारा कोई भी यहाँ पे मतलब ड्राइवर है, ऑडियो ड्राइवर। हाँ, ऑडियो ड्राइवर इंस्टॉल है हमारे में, तो फिर कोई दिक्कत नहीं है। और इसके बाद अगर आवाज़ नहीं आ रही है तो हम सबसे पहले जाएंगे, और उसमें सबसे ज़्यादा तो ये दिक्कत आ रही थी लैपटॉप में कि फेल टू ऑडियो टोन, फेल टू प्ले ऑडियो टोन, ये वाला दिक्कत आ रही है। तो अगर ये दिक्कत आ रही है और ऑडियो ड्राइवर इंस्टॉल भी है और वीडियो ऑडियो नहीं आ रहा है अगर अपने लैपटॉप से, तो सबसे पहले आपको जाना है सर्विसेज में। और जैसे सर्विसेज में आएंगे, आपको यहाँ पे सर्च करना है विंडोज़ ऑडियो। नीचे आएंगे, स्क्रॉल करके जाएंगे तो आपको यहाँ पे मिलेगा, देखिए जैसे इधर आपको मिलेगा, आपको विंडोज़ ऑडियो करके मिलेगा, ये रहा विंडोज़ ऑडियो। इस पर राइट क्लिक करना है आपको और प्रॉपर्टीज में आ जाना है। प्रॉपर्टीज में जैसे आएंगे आपको मिलेगा लॉग ऑन का। यहाँ पे आपको श्योर होना है कि यहाँ पे लोकल सिस्टम पे ना टिक होके हमारा दिस अकाउंट पे टिक होना चाहिए। अगर दिस अकाउंट पे टिक नहीं है, लोकल सिस्टम पे टिक है, तो आप दिस अकाउंट पे टिक करिए। यहाँ पे रिक्त होगा, यहाँ पे आप लोकल सर्विसेज लिखे मेरे जैसे, और पासवर्ड वाला जो सेक्शन है उसको सिंपली खाली रख के अप्लाई कर दीजिए। यहाँ पे जैसे आप अप्लाई कर देंगे, उसके बाद नीचे वाले में आएंगे विंडोज ऑडियो एंड पॉइंटर बिल्डर। इसमें आपको श्योर करना है कि इसमें उसके जैसा सेटिंग नहीं होना चाहिए। इसमें लॉग ऑन जो है वो दिस अकाउंट पे टिक ना होके लोकल सिस्टम पे टिक होना चाहिए, जो कि इसमें सही है। और इसको भी अप्लाई करके ओके कर देना है और सिंपली आपको यहाँ पे रिस्टार्ट कर देना है।